दोस्तों, मैंने एक नई रेसिपी बनाई है, तुम लोग टेस्ट करके बताओ कैसी है। फिर से नई रेसिपी। सॉरी बॉस, आज मेरा व्रत है, कोई शक? और आज मैंने कसम खाई है कि मैं कुछ नहीं खाऊंगा। बनी, जब कुछ नहीं खाना था तो कसम क्यों खाई? हनी, अब तू खा और बता रेसिपी कैसी है। हाँ, मैं खाऊंगा, मुझे बहुत भूख लगी है। हाँ, इसको दे दो। जो दिमाग खा सकता है वो कुछ भी खा सकता है, कोई शक? कैसा है? ये तो अब मेडिकल रिपोर्ट ही बताएगी कि हनी कैसा है, कोई शक? ये तो बहुत ही मजेदार है। मैं तो भूल ही गया था कि मैं पोपट हूँ और पोपट व्रत नहीं रखते। लेकिन तुमने तो कसम खाई थी। हाँ, कसम खाई थी, लेकिन कसम से पेट नहीं भरा। क्या बात, क्या बात, क्या बात! पहली बार कमाल का खाना बनाया है, लेकिन ये बनाया क्या है? मुझे इसका नाम नहीं पता, ये मैंने पहली बार एक्सपेरिमेंट किया है। अगर ये खाना मार्केट में आ जाए तो अपना तो जोरदार हिट हो जाएगा। हाँ जाओ। क्यों, क्या हुआ जोरदार? मेरा खाना खाने के लिए फेमस रेस्टोरेंट का मालिक आ रहा है, कोई तुम जैसा टिंजू पुंजू नहीं, समझे? हाँ पता है तो। और मैं किसी भी एरे गेरे नत्थु खेरे को अपने किचन में बिना नहाए धोए अंदर नहीं जाने दूंगा। हाँ। अरे अटेंशन, सभी हेल्पर दाएं मोड़, बाएं से सब्जी उठा और सामने से मसाले उठाकर काम शुरू कर। सुनो माँ के लाल, मेरा टाइम आया है तो तुम्हारा भी टाइम आ गया। सच्ची? हाँ, ये कैप पहनने का टाइम आ गया। अरे खामोश, खड़े मत रहो, काम करो जल्दी जल्दी, यानी फास्टर फास्टर, समझे? ये क्या कर रहे हो? टमाटर भी काटना नहीं आता? बड़े लोगों के लिए हमेशा नाप तोल के बनाया जाता है। ये तूने क्या किया? खामोश, देखा नहीं? तुम्हारे टमाटर मैंने डस्टबिन में डाल दिए। अगर ऐसे ही काम करोगे तो तुम्हें भी डस्टबिन में डाल दूंगा। जाओ, दोबारा टमाटर काटो। अरे ओ, बिना तली के लोटो, तुम मेरे किचन में क्या कर रहे हो? तुम्हें तो बाहर होना चाहिए। अगर तुम्हें फेमस शेफ ने देख लिया तो मेरी इज्जत का कबाड़ा हो जाएगा, समझे? जोरदार, हम तो बस आराम कर रहे थे। मैं पोपटी पोपटी चिल्लाऊंगा गला फाड़ के, मैं तेरा फ्रेंड बन जाऊंगा बाल बना के, कोई शक? क्या बात, क्या बात, क्या बात! इसे कहते हैं पोपट स्टाइल। ये पोपट स्टाइल नहीं, हेयर स्टाइल है। लेकिन ये पोपट ने बनाया है तो पोपट का ही स्टाइल होगा ना, कोई शक? ये पोपट को क्या हो गया है? ये ऐसा तो नहीं था छोटे भाई, ये ऐसा ही था, ग्रीन कलर का। बड़े भाई, अरे यार, मेरे कहने का मतलब है ये इतना स्टाइल कब से मारने लगा? चलो, पोपट को फॉलो करना है। बड़े भाई, ये क्या किया? जोरदार नहीं तो कहा कि पोपट को फॉलो करो। पोपट तो विंडो से गया था ना, अब तो खुद पोपट लग रहा है गधे।
ये दूसरे के घर में क्यों ताका झाकी कर रहा है? ये ताका झाकी नहीं, ताका बाजी कर रहा है। तो ये है सारी गड़बड़। फ्रेश हवा का मजा ही कुछ और होता है बाबा। कोई मुझको भी बाहर निकालो। मैंने बीज निकालने को बोला है, हवा निकालने को नहीं। जैसा मैं बोलता हूँ वैसा करो, समझे? चलो करो। ओ टिक टिक टिक, ओ चपाक चिक चिक, समझे? चलो करो। ओ टिक टिक टिक, चपाक चिक चिक, सिर्फ ये ओ टिक टिक टिक, ओ चपाक चिक चिक, सिर्फ ये ओ टिक टिक टिक, ओ चपाक चिक चिक। तुम मेरी कॉपी क्यों कर रहे हो? तुमको बोला ना ऐसा करो, ओ टिक टिक टिक, चपाक चिक चिक। तुम मेरी कॉपी क्यों कर रहे हो? तुमको बोला ना ऐसा करो, ओ टिक टिक टिक, ओ चपाक चिक। तुम दोनों लड़ना बंद करो, मैं बीट देता हूँ। ओ टिक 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 टिक, चपाक चिक चिक। ओए ओए ओए, तू पोपट में पोपट हूँ, बिन तेरे एकदम चौपट हूँ। सुबह हुई शाम हुई बस तेरा नाम है, तेरे सिवा मुझे कुछ और नहीं अब काम है। यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, याद आए तेरी मैं रहूं जहाँ। तेरे लिए नाचूं, तेरे लिए गाऊं। मैं भी पोपट तू भी पोपट, मैं भी चौपट तू भी चौपट। सुबह शाम दोपहर रात बस मेरा नाम है, तेरे सिवा मेरे पास बहुत काम है। कुछ गलत हो गया क्या? ओए, यहाँ इतना सन्नाटा क्यों है? ये कैसा है? ये नीला है। अरे मैं रंग की नहीं, ड्रेस की बात कर रहा हूँ। कोई शक? कुछ और ट्राई कर पोपट। ये कैसा है? हाँ ये सही है। क्या बात क्या बात क्या बात। मैं तो पहले ही कह रहा था कि यही सही है, लेकिन तुमको समझ ही नहीं आया। वाह वाह वाह। चॉकलेट का बॉक्स कहाँ है? अरे इसके अंदर की चॉकलेट कहाँ है? छोटे भाई ने ही तो बोला था कि चॉकलेट का बॉक्स देंगे। मैंने सोचा जब बॉक्स देना है तो चॉकलेट मैं खा लेता हूँ। पोपट, तुझे पोपटी को फूल ही दे देना चाहिए। अब बच्चे तो यही है, तो यही दूंगा ना। कोई शक? बनी, लेकिन मैं फूल कैसे दूं? वो बाबा भी तो बीच में है। कोई शक? पोपट, तू उस फूल की टेंशन मत ले, इस फूल की टेंशन ले जो पोपटी को देने आया है। मैं पोपटी को रस्सी से इधर खींचता हूँ, तू उसे फूल दे दे। मैं अब सुनने नहीं, सुनाने आया हूँ। मैं शायर तो नहीं मगर ए पोपटी, जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई। हमेशा फिल्म खत्म होने से पहले ये चिप्स काहे को खत्म होते मालूम नहीं रे बाबा। अरे बाबा, मैं दूसरा पैकेट भी लाया, लेकिन ये फिल्म को मालूम नहीं रे बाबा। हमारा दोस्त पोपट बिल्कुल वैसा नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं। वो बहुत ही शरीफ है। हाँ, बदमाशी बस कभी कभार हो जाती है। वो कभी किसी को परेशान नहीं करता, बस लोग परेशान हो जाते हैं उससे। चुप कर हनी। हमारा दोस्त आपकी पोपटी से बस दोस्ती करना चाहता है। हाँ, बनी सही बोल रहा है, आप भी मान जाइए। बड़े भाई क्या पढ़ रहा है? छोटे भाई न्यूज़ पढ़ रहा हूँ।
तू पढ़ता भी है? कहाँ तक पढ़ा है? यहाँ तक। बड़े भाई, पोपट का मतलब है कि तू कहाँ से कहाँ तक पढ़ा है? सुबह से दोपहर तक। देखो ये क्या लिखा है। छोटे भाई, तुझे तो पढ़ना आता है? हाँ आता है ना। तो फिर पूछ क्या रहा है, खुद पढ़ ले। गधे, मैं पूछ नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ। शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल होने जा रहा है, उसमें कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। क्यों ना हम भी एक शॉर्ट फिल्म बनाएं? क्या बात क्या बात क्या बात। लेकिन फिल्म बनाने के लिए एक सुपर स्टोरी आइडिया भी होना चाहिए। कोई शक? मेरे पास एक शॉर्ट फिल्म का आइडिया है। क्या है? प्रेमनगर का एक लड़का है पिंकू, उसकी मुलाकात राजकुमारी पिंकी से होती है। पिंकू राजकुमारी को उसके खड़ूस बाप खड़क सिंह से आजाद करवाता है। कैसा है? मैं ठीक हूँ छोटे भाई, तू कैसा है? गधे, मैं स्टोरी का पूछ रहा हूँ, कैसा है? अच्छा है, लेकिन हीरो हीरोइन भी तो चाहिए। कोई शक? हीरो मैं रहूंगा और किटी को हीरोइन बनाएंगे। सही है, मैं कैमरामैन बनूंगा। कोई शक? लेकिन क्या किट्टी हीरोइन बनने के लिए मान जाएगी? चलो पूछ। नहीं नहीं। छोटे भाई, हम लोग कॉमेडी फिल्म कर रहे हैं। ओए, सनी, तुम भूल रहे हो कि तुम एक राजा हो और तुम्हें कैरेक्टर में रहना चाहिए। सही कहा। किटी! जोरदार, तू बाकी की तैयारी कर, मैं किटी को वापस लेकर आता हूँ। ठीक है बनी, लेकिन उसे खाना खिलाकर ही लाना। ज्यादा मत हंस हनी, सब रिकॉर्ड हो रहा है। हनी! ये लाइट को क्या हुआ? जल्दी लाइट ऑन करो, मैं बिना लाइट के मेकअप नहीं कर सकती। मैं लाइट ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ, तुम भी बिना लाइट के मेकअप करने की कोशिश करो। अलिसबेल, पोपट, कैमरा, एक्शन! राजकुमारी पिंकी, आज के बाद तुम्हें उस खड़क सिंह के साथ नहीं रहना पड़ेगा। राजकुमारी! तुम आ गए? मुझे पता था कि तुम आओगे। क्या हुआ? तुम लोग सब ऐसे क्यों देख रहे हो, जैसे मैं कोई भूत हूँ? एकदम भूत ही लग रही हो। हम सबसे पहले राजा की सीन की शूटिंग करेंगे, क्योंकि किटी को कुछ टाइम और लगेगा मेकअप ठीक करने में। खड़क सिंह, तुम मुझे हरा सकते हो, लेकिन डरा नहीं सकते, समझे? और जब तक तुम ये समझोगे, समझने लायक नहीं रहोगे। खड़क सिंह की खिड़की खड़खड़ खड़ खड़क खड़ खड़क। ओए, मुझे गिराकर हंस रहा है? सनी, तुम हीरो, तुम डायरेक्टर को नहीं मार सकते। लेकिन बनी को तो मार सकता हूँ।